खुशबू और साए। ए हमीद का तसव्वुरिया जिसे मोहनी हमीद ने अपनी आवाज़ से हकीकत बनाया। मोहब्बत करने वाले कम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे, तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत वाले कम न होंगे, तेरी महफिल में लेकिन, तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे। मैदानों की हवा मुझे अपने साथ उड़ाकर पहाड़ों की ठंडी फिजाओं में ले आई है। मैं एक चश्मे के किनारे बैठ गई हूँ। दूर पहाड़ों की चोटियों पर छाए हुए बादलों को देख रही हूँ। चश्मे का शफाफ नीला पानी छोटे छोटे पत्थरों से टकराकर गुजर रहा है और ऊंचे ऊंचे चीड़ के दरख्त शायद बारिश के इंतजार में खामोश खड़े हैं। अभी मुझे और ऊपर जाना है। दूर उन पहाड़ियों में मेरा घर है, खुबानी के पेड़ की घनी छांव वाला घर। ये जगह शहर से बहुत दूर है। यहाँ पहाड़ों, दरख्तों और खुशबुओं का सफर शुरू होता है। आगे कोई तारकोल की सड़क तो नहीं है। एक पथरीली पगडंडी है जो बल खाती पहाड़ियों में चली गई है। ऊंची ऊंची चट्टानें हैं, दुश्वार गुजार रास्ते हैं। चीड़, चनार, अखरोट और सेब के दरख्तों के झुंड हैं। शहर बहुत दूर पीछे रह गया है। यूं लगता है जैसे मैं अपनी हकीकी और कुदरती जिंदगी की तरफ लौट रही हूं। मैं भूली बिसरी आवाजें भी सुन रही हूं, पुराने रास्ते देख रही हूं, उन दरख्तों को देख रही हूं जिनकी छांव में अपनी सहेलियों के साथ खेला करती थी। बहुत कुछ याद आ रहा है, बहुत कुछ दिखाई दे रहा है। हाँ, चमकीला आसमान, गिरते पत्तों की सरगोशियां, बाहर की सुबह का आगाज, नई जिंदगी का तुलू। वो पगडंडी पर उगा हुआ बनफशे का जर्द फूल और वादी में तैरते परिंदों की टोलियां। अपने पहाड़ी गांव में बहन भाई और सहेलियों के साथ हंस खेल कर गुजारे वे दिन याद आ रहे हैं। उनके कहकहे, उनके गीत। मोहब्बत करने वाले कम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे, तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत वाले कम न होंगे, तेरी महफिल में लेकिन, तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे। मुझे
मुझे अपनी सहेली दरख्शां याद आ रही है। उसकी याद के साथ ही मुझे पहाड़ों पर फैली नीली धुंध का ख्याल आ गया है। उसे इस नीली धुंध से बहुत ही प्यार था। वो इस धुंध में घर से सैर करने को निकल जाया करती थी। आज न जाने वो कहाँ है। शायद बहरा रोम के किसी साहिली गांव में सेब या सुर्ख अंगूर के बाग में अपने बच्चों के साथ जिंदगी के दिन गुजार रही होगी। वो कहा करती थी, मुझे जिंदगी से बहुत प्यार है। सूरज की रोशनी और बारिश की बौछारों से बहुत ही मोहब्बत है। ये सब कुछ जिंदगी की अलामत है ना। मैं चाहती हूँ अपनी जिंदगी के खाके में शगुफ्ता और तरोताज़ा रंग भरूं। शादाब वादियों और खूबसूरत पहाड़ी रास्तों पर मासूम बच्चे की तरह दौड़ती फिरूं और जब थक जाऊं तो खुबानी के पेड़ वाले घर में बैठकर सब्ज चाय का लुत्फ उठाऊं। मेरे चेहरे पर सब्ज़ाज़ारों की ताजगी और शगुफ्ती हो। और फिर जब बाहर बादल गरजें और बारिश होने लगे तो मैं वादी की जानिब खिड़की खोलकर नीचे बारिश की गहरी धुंध को देखूं। और फिर जब मशरकी उफ़क़ से नई सुबह का सूरज तुलू हो तो मैं उसकी पहली किरण के साथ बेदार होकर वादी में उतर जाऊं। मेरा दिल शगुफ्ता और ज़िंदगी से भरपूर हो। मैं चट्टान के पास खड़ी होकर नीचे वादी में फैली हुई सुनहरी रोशनी को देखूं और खुदा का शुक्र अदा करूं कि उसने मुझे जिंदा रहने के लिए धूप में चमकता हुआ एक और दिन अता किया है। और यूं जिंदगी जंगली बेलों में छुपकर बहने वाली नदी की तरह गुजर जाए। पाकीज़ा नदी जिसकी लहरों पर गुलाब के जर्द फूल सफर करते हैं। दरख्शां अपनी जिंदगी को खूबसूरत रंग लेकर चली गई। उस पहाड़ की वादियां उसे याद करती रह गईं, उसे आवाज देती रह गईं। मोहब्बत करने वाले कम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे। तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत वाले कम न होंगे। तेरी महफिल में लेकिन, तेरी महफिल में लेकिन हम न होंगे, मोहब्बत करने वाले कम न होंगे। सूरज गुरूब हो रहा है। धूप का सुनहरी रंग सुर्खी माइल हो रहा है और बादल सिमटकर पहाड़ की चोटियों पर चले गए। दरख्शां भी उन बादलों के साथ दूर, बहुत दूर निकल गई है। इतनी दूर कि अगर मैं हवा को उसकी तलाश में रवाना करूं ना तो भी वो वापस नहीं आएगी। अगर मैं किसी सितारे से उसका पता पूछूं तो वो चमक चमक कर खामोशी से रुखसत हो जाएगा। हाँ, बाहर के मौसम में हमारे घर के आंगन में मौलसरी की महक फैली होती थी और दरख्शां और मैं सेब के घने दरख्त की छांव में बैठकर स्कूल की बातें किया करती थी। और मौलसरी के फूल तो अब भी शाखों से टूट टूट कर ज़मीन पर गिरते हैं और उनकी मीठी खुशबू से घर का आंगन भरा रहता है। लेकिन दरख्शां तो कहीं दिखाई नहीं देती। ऐसे लगता है जैसे फूल उसकी ज़िंदगी से भरपूर बातों के सारे रंग लेकर सो गए हैं और सितारे उसके चेहरे की चमक लेकर ऊपर आसमान पर मोतियों की मानिंद चमक रहे हैं। और धनक के रंगों में मुझे उसका ख्याल आता है और वादियों में चरवाहों के गीत मुझे उसकी याद दिलाते हैं। ओह, हवा चलने लगी है। बादल चीड़ के ऊंचे ऊंचे दरख्तों को छूकर गुजर रहे हैं।
دھند کا غبار پہاڑی ڈھلانوں پر اترنے لگا ہے. مجھے تو ابھی بہت دور جانا ہے. وادی کی خوشبوؤں اور سایوں سے گزر کر آگے اور آگے. ہاں چلو اور آگے. محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. تیری محفل میں لیکن ہم نہ ہوں گے. محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. تیری محفل میں لیکن تیری محفل میں لیکن ہم نہ ہوں گے. محبت کرنے والے کم نہ ہوں گے. خوشبو اور سائے. اے حمید کی تحریر کو موہنی حمید نے آواز کا پے کر دیا.